अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मेरा नाम है इरफान अहमद और आप देख रहे हैं FJ एक्सपेरिमेंट्स यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम अनबॉक्स करने वाले हैं एक माइक जो कि है बोया M1 माइक। तो इससे पहले मैं अपने यूट्यूब वीडियोस में ये माइक यूज करता था और ये माइक मैंने ऑनलाइन 100 रुपए में खरीदा है। आप देख सकते हैं इसको मैं यूज करता था पहले। दोस्तों ये माइक थोड़ा लो क्वालिटी का था तो इसलिए मैंने सोचा कि अपने चैनल के लिए बोया M1 माइक खरीदा जाए। लेकिन इस बोया M1 माइक की बाजार में बहुत ही ज्यादा कॉपी आते हैं, तो बड़े बड़े यूट्यूबर ने इस पर वीडियोस भी बनाई है जिसमें कह रहे हैं कि माइक के डब्बे पर अगर ये चीजें है तो ये फेक है, अगर ये चीजें नहीं तो ये फेक नहीं है। फिर लेकिन दोस्तों मैंने जो माइक खरीदा इसमें कुछ चीजें फेक है और कुछ ओरिजिनल। इसमें सबसे पहले आता है बोया का ये लोगो। इस बोया लोगो की आखिर में अगर छोटा सा आर लिखा हो तो वो 100% फेक होता है वो माइक। शुक्र है वो तो इसमें नहीं है। फिर इसके बाद आता है ये स्कैनर। सबसे पहले दोस्तों इस स्कैनर पर तो कोई स्टिकर नहीं था। ओरिजिनल माइक की स्कैनर पर स्टिकर होता है। तो दोस्तों पहला जो छोटा स्कैनर है वो मैंने स्कैन किया, बोया की वेबसाइट पर ले गया मुझे, और वहाँ पर दूसरा स्कैनर जो स्कैन किया तो डब्बा गलत निकला, तो ये फेक की निशानी है। अब दोस्तों स्कैनर के साथ एक स्टिकर है, ब्लू और गुलाबी रंग का एक स्टिकर है, आप देख सकते हैं। इस पर बोया का लोगो है। ये फेक में नहीं होता और ओरिजिनल में है, तो ये ओरिजिनल है। अब दोस्तों आपने देखना है इस डब्बे की साइड पर एक बोया का लोगो होता है। अगर उस लोगो की आखिर में छोटा सा आर हो तो फिर ये फेक है, अगर ना हो तो फिर ये रियल है यानी ओरिजिनल है। तो हमारे वाले में नहीं था। अब दोस्तों इसके बाद आपने शख्स की कॉलर देखना है। अगर ये फुल ब्लैक हो तो फिर ये कॉपी है, अगर थोड़ा सा धुंधला हो तो फिर ये ओरिजिनल है। अब दोस्तों आपने देखना है इस बॉक्स की बैक साइड पर ये डिटेल हो तो फिर ये ओरिजिनल है, अगर ना हो तो फिर ये फेक है। तो अब चलिए दोस्तों इस माइक की बॉक्स को खोलते हैं और देखते हैं कि अंदर हमें क्या मिलता है। तो सबसे पहले इस बॉक्स के अंदर मुझे मिला एक छोटा सा बैग, इसके अंदर हमारा माइक होता है। इसके बाद दोस्तों मुझे मिला यूजर मैनुअल और इसके साथ साथ एक वारंटी कार्ड भी मुझे मिला। तो दोस्तों बॉक्स की आखिर में एक सस्ता नशा भी मुझे मिल गया, तो इसको मैं फिलहाल साइड में रख देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर आपने वारंटी कार्ड को देखना है, ये थोड़ा हार्ड होना चाहिए क्योंकि ओरिजिनल माइक में ये हार्ड होता है। अब दोस्तों इस वारंटी कार्ड के इस कोने पर एक स्कैनर होता है और जब आप इसको खोलते हैं तो इसका इस दूसरे कोने पर भी एक स्कैनर होता है। तो दोस्तों ये वारंटी कार्ड ओरिजिनल है और ये थोड़ा सा हार्ड है। अब दोस्तों इसके बाद आपने ले लेना है यूजर मैनुअल। तो ये तो इंडियन और पाकिस्तानियों ने ना कभी पढ़ा है और ना कभी पढ़ेंगे, लेकिन दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि मेरा माइक ओरिजिनल है या कॉपी तो आपने इसको देखना है। सबसे पहले इसके पेपर स्टाम्प पेपर जैसे होते हैं, यानी अच्छी क्वालिटी के और थोड़े गीले टाइप के होते हैं। और कॉपी वर्जन में जब आप इसके तस्वीरें देखते हैं तो ऐसा लगता है कि ये प्रिंट हुए हैं, मगर इसमें इस तरह नहीं है। अब दोस्तों इस बैग पर आपने इस बोया की लोगो को देखना है। ओरिजिनल माइक में ये थोड़ा डीप होता है और अच्छा दिखता है, और कॉपी में थोड़ा सा बुरा दिखता है और डीप नहीं होता। दोस्तों इस बॉक्स को खोलते हैं और देखते हैं कि इसके अंदर हमें क्या मिलता है। सबसे पहले दोस्तों मुझे एक माइक मिला। तो जब आप इस माइक की एक साइड को खोलते हैं तो आपको यहाँ पर एक बैटरी की कवर देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पर मैंने पहले से ही बैटरी लगाया है। अब दोस्तों इस माइक की बॉडी पर एक स्कैनर होता है। ये ओरिजिनल में ये स्कैनर होता है मगर कॉपी में नहीं। और दोस्तों इसके साथ साथ इस कैप्सूल पर एक स्लिप होता है। ये स्लिप ओरिजिनल में स्मूथ होता है मगर कॉपी में थोड़ा सा शार्प होता है। तो दोस्तों ये था माइक का इंफॉर्मेशन। अब दोस्तों बैग के अंदर माइक के साथ हमें मिला एक पीसी कन्वर्टर। इस माइक में 3mm जैक लगा है तो ये पीसी में कनेक्ट नहीं होता, तो इसलिए यहाँ पर हमें ये कन्वर्टर लगाना होगा पीसी के लिए। दोस्तों ये कन्वर्टर और जो बैटरी मैंने आपको दिखाई माइक के अंदर, ये एक ट्रांसपेरेंट शापर में होता है बैग के अंदर। तो ये चीजें इस बैग के अंदर थे, लेकिन एक चीज की कमी थी और वो थी बोया की लोगो का कार्ड। ब्लू कलर का होता है बैग के अंदर, लेकिन वो मुझे नहीं मिला इसमें। इस माइक में मुझे दो चीजों की कमी लगी, एक तो वो स्कैनर जो मैंने स्कैन किया और गलत निकला, और दूसरा ये कार्ड। तो दोस्तों जब भी आप माइक खरीदते हैं तो थोड़ा सा एहतियात करिए, खास तौर पर जब आप बोया माइक खरीदते हैं, क्योंकि इसमें बहुत ही ज्यादा कॉपी आते हैं, तो इसलिए आपके पैसे बर्बाद भी हो सकते हैं। तो दोस्तों मुझे इजाजत है, हमारा वीडियो यहाँ तक था। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे नेक्स्ट नए टॉपिक के साथ। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।